हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सो गाइज, आज की वीडियो है एक हमारी बीट गाड़ी से रिलेटेड। गाड़ी आई है बीट हमारे पास में, और गाड़ी के अंदर सस्पेंशन की नॉइज़ है बहुत ज़्यादा। तो अभी हम इसमें काम करने वाले हैं सस्पेंशन का। तो चलिए अभी गाड़ी को करते हैं लिफ्ट अप हम, और फिर चेक करेंगे क्या क्या इसके अंदर प्रॉब्लम है, और वो फिर हम इसके अंदर काम स्टार्ट करते हैं। तो अभी हमने गाड़ी का रोड टेस्ट किया है, तो बहुत ज़्यादा इसके अंदर साउंड आ रहे हैं। रफ रोड पे हमने गाड़ी जैसे ही चलाई थी ये। तो अभी हम इसको करते हैं गाड़ी को लिफ्ट अप, और मैं फिर आपको दिखाता हूँ इसके अंदर प्रॉब्लम क्या क्या है, और करते हैं काम हम इसके अंदर स्टार्ट। सो गाइस, गाड़ी उठ चुकी है लिफ्ट पे, और यहाँ पे रियर के शॉकर की कंडीशन कुछ इस तरीके से है। पूरा ये लीकेज हो चुका है शॉकर, तो इसको हम रिप्लेस करने वाले हैं। दोनों रियर के शॉकर इसके ख़राब हो चुके हैं, ये रिप्लेस की कंडीशन में है, ये हमें रिप्लेस करने पड़ेंगे। और यहाँ पे ये आर्म की कंडीशन है कुछ इस तरीके से कि इसके जो बुश हैं वे कट चुके हैं, तो इसके बुश भी हमें रिप्लेस करने पड़ेंगे। दोनों आर्म के यहाँ पे बुश डैमेज हो चुके हैं, ये हमें बुश रिप्लेस करने पड़ेंगे। आर्म रिप्लेस नहीं करेंगे हम, क्योंकि आर्म जो है बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। एक आर्म 4200 रुपये का है, जो कि हमने रेट लिए हैं शेवरले का ओरिजिनल आर्म। सो गाइस, जैसे हम चेक कर पा रहे हैं, पूरा यहाँ पे जो शॉकर है वो इधर है, इसके यहाँ से जो माउंट है वे ख़राब हो चुके हैं, तो हमें माउंट यहाँ पर रिप्लेस करने पड़ेंगे। बाकी हमारा यहाँ पे सब कुछ सही है, कुछ हमें इसका डैमेज नहीं है। यही हमारा जो है वो डैमेज है, वो हमें यहाँ पर रिप्लेस करने वाले हैं इसका सामान। तो गाइस, यहाँ पे पूरा यहाँ पे न्यू ब्रांड यहाँ पे आ चुके हैं, आर्म के बुशिंग है। ये पूरी बुश किट है यहाँ पे आर्म की। ये यहाँ पे शॉकर के माउंट है। तो अभी हम इसको रिप्लेस करने वाले हैं, गाड़ी के अंदर हम लगाने वाले हैं इसको। ये हमारे यहाँ पे ओरिजिनल शॉकर है शेवरले कंपनी के। Turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon. Turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. सो गाइस, शॉकर यहाँ पे खुल चुके हैं, और ये हम नए माउंट इसके अंदर डालने वाले हैं। नया बेरिंग है ये, नया माउंट ये है, और पुराने वाले माउंट जो है वो इस तरीके से है। ये जो इनकी हाइट है यहाँ से बिल्कुल बैठ चुकी है, जो रबड़ है यहाँ पे, और जो इसकी माउंट की नए माउंट की जो कॉलर है वो पूरी यहाँ पे उठी हुई है। तो दोनों के अंदर बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंस है, आपको भी देखने को मिल रहा होगा। इस वाली हाइट में और इस वाली हाइट में बहुत फ़र्क है। तो ये वाला नया माउंट है इसका, तो भी हम इसको कर रहे हैं शॉकर के अंदर इंस्टॉल। तो फाइनल मैं दिखाता हूँ आपको फिटिंग होने के बाद में। सो फाइनली गाइस, यहाँ पे फिटिंग हो चुकी है शॉकर की भी। ये नए आर्म के बुश लग चुके हैं यहाँ पे, शॉकर की किट लग चुकी है पूरी कंप्लीट। Finding life along the way. तो अभी टाइम है गाड़ी को रोड टेस्ट करने का। गाड़ी हो चुकी है कंप्लीट बिल्कुल।
सो फाइनली गाइस गाड़ी हो चुकी है बिल्कुल रेडी, स्मूथ चल रही है, कोई भी साउंड गाड़ी के अंदर नहीं आ रहे हैं। और गाड़ी का हम कर रहे हैं यहाँ पे रोड टेस्ट, कोई भी साउंड गाड़ी के अंदर नहीं आ रहा है, बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पे साइलेंट ये गाड़ी चल रही है। सो हमने जो सस्पेंशन में यहाँ पे जो काम किया है वो बिल्कुल गाड़ी से यहाँ पे स्मूथ हो चुकी है, कोई भी साउंड गाड़ी के अंदर नहीं है, बिल्कुल स्मूथली ये गाड़ी यहाँ पे चल रही है। तो इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरीके की वीडियो आपको इस चैनल के ऊपर देखने को मिलती रहेगी।